काली छाया। भागो भागो प्राण बचाओ हर कोई चिल्लाया, माधव के अतिरिक्त न समझा कोई कर्ण की माया। केशव बोले सुनो बात तुम समय न व्यर्थ गवाओ, विजय चाहते हो तो पहले अपने बाण चलाओ। दुर्योधन आया है करने मानवता का मर्दन, किंतु कर्ण की मुट्ठी में है मृत्यु की भी गर्दन। कर्ण खड़ा है दुर्योधन के प्रति कर्तव्य निभाने, युद्ध भूमि में दानवीर आया है कर्ज चुकाने। सूत पुत्र ये सूर्यवीर अब किंचित नहीं झुकेगा, इसके विजय धनुष का बाणों का अब हमला नहीं रुकेगा। अग्निकुंड में घी समान वो युद्ध भस्म कर देगा, जीत ताज का दुर्योधन के मस्तक पर रख देगा। कौन्तेय ने प्रत्यंचा पर जो ही बाण